हमारा साइकिल में पैडल से साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है, बहुत ज्यादा पैडल हमारा आवाज कर रहा है, हैंडल आवाज कर रहा है, चक्का आवाज कर रहा है, बहुत ही ज्यादा बेकार लग रहा है, पूरा साइकिल ही हमारा जो है आवाज कर रहा है, साउंड का नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है। क्या करें, बहुत ज्यादा परेशान है। बस एक काम आपको करना है, ज्यादा नहीं, बस मात्र ओनली एक काम करना है। आपका साइकिल जो है कभी भी साउंड नहीं करेगा, कभी भी नॉइस का प्रॉब्लम नहीं आएगा, चाहे किसी भी कैटेगरी का आपका साइकिल। जानने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बरसात का मौसम चल रहा है और बरसात का मौसम में अधिकतर साइकिल में नॉइज वगैरह का प्रॉब्लम आता है, व्हील में हो, बॉटम ब्रैकेट में हो, या फिर हैंडल में हो, या फिर अदर पार्ट में। तो आपको क्या करना है, सिर्फ ऑयलिंग मेंटेनेंस का ध्यान देना है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। आपको प्रतिदिन अपना साइकिल में ऑयलिंग करना है, चाहे किसी भी कैटेगरी का साइकिल हो, वो भी बाइक का इंजन का न्यू ऑयल होना चाहिए, जला हुआ ऑयल का उपयोग नहीं करना है। कभी भी आपका साइकिल में जो है साउंड का नॉइस का प्रॉब्लम नहीं आए, 100% मेरा इसका गारंटी है, हम साइकिल मैकेनिक है।